अलहमदल्लाबीरवी वसला तो वसलाम अला रसूल करीम आज तफसीर की किताब से एक वाक़ा सुनाना है अगर अपने लफ्ज़ों में अगर सुनाऊँगा इसकी सारी खूबसूरती जो है वो बयान नहीं कर सकूँगा है भी बहुत लंबा, इसलिए शायद दस दस मिनट के दो वीडियो बनाने पड़े हमें ना तो जिस तरह बिल्कुल तफसीर की किताब में लिखा हुआ है ये इसी तरह मैं आपके साथ सुनकर बताऊंगा मैंने ये वाक़ा तीन साहबी थे गजबाए तबूक के ज़माने में इनसे सुस्ती हो गई और ये वहाँ जा नहीं सके तो इनमें से काब बिन मालिक रज़ी अल्लाह अपने बेटे को एक हिस्सा सुनाया अपनी आखिरी उम्र में ग़बाए तबूक की तैयारी के ज़माने में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कभी मुसलमानों से जंग में शिरकत की अपील करते मैं अपने दिल में इरादा कर लेता था कि चलने की तैयारी करूंगा मगर फिर वापस आकर सुस्ती कर जाता और कहता था कि अभी क्या है जब चलने का वक्त आएगा तो तैयार होने में क्या देर लगती है इसी तरह बात टलती रही यहाँ तक कि लश्कर की रवानगी का वक्त आ गया मैं तैयार ना था मैंने दिल में कहा कि लश्कर को जाने दो दो एक दिन बाद निकल जाऊंगा मेरे पास बहुत अच्छी सवारी है जाकर पकड़ लूंगा मगर लश्कर चला गया मगर फिर वही सुस्ती माने हुई हत्या के वक्त निकल गया इस ज़माने में जबकि मैं मदीना में रहा अब मैं पीछे रह गया हूं तो देख रहा हूं ये देखकर मेरा दिल बेहद उड़ता था कि पीछे जिन लोगों के साथ मैं रह गया हूं वो या, वो या तो मुनाफिक हैं या वो ज़ीफ़ और मजबूर लोग हैं जिन्हें अल्लाह ही ने मजबूर रखा था कि वो ना जाए जब नबी सल्ला वम तबूक से वापस तशरीफ़ लाए तो हजब मामूल आपने मस्जिद आकर पहले दो रखात नमाज़ पढ़ी फिर लोगों से मुलाकात के लिए बैठे इस मजलिस में मुनाफिक ने आकर तरह तरह की लंबी लम्बी चौड़ी बातें की ये अस्सी से ज़्यादा लोग थे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनमें से एक एक की बनावटी बातें सुनी उनके ज़ाहरी उज़रात को कबूल कर लिया और उनके बाद को खुदा पर छोड़कर फरमाया खुदा तुम्हें माफ़ करे फिर मेरी बारी आई मैंने आगे बढ़कर सलाम अर्ज किया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी तरफ़ देख कर मुस्कराए और फरमाया तशीफ लाइए आपको किस चीज़ ने रोका था मैंने अर्ज किया खुदा की कसम अगर मैं अहल दुनिया में से किसी के सामने हाजिर होता तो ज़रूर कोई ना कोई बना बात बनाकर उसको राज़ी करने की कोशिश करता बातें बनानी मुझे भी बहुत आती हैं मगर आपके मुतल मैं यकीन रखता हूँ कि अगर इस वक्त कोई झूठा उज़र पेश करके मैंने आपको राजी कर भी लिया तो अल्लाह ज़रूर आपको मुझसे फिर नाराज़ करा देगा अलबत्त अगर सच कहूँ तो चाहे आप नाराज़ ही क्यों ना हो मुझे उम्मीद है कि अल्लाह मेरे लिए माफी की कोई सूरत पैदा कर देगा वाक़ यह है कि मेरे पास कोई यूज़र नहीं है जिसे पेश कर सकूं मैं जाने पर पूरी तरह कादिर था मेरे पास कोई यूज़र नहीं है इस पर हजूर वसल्लम ने फरमाया ये शख्स है जिसने सच्ची बात कही फिर फरमाया अच्छा उठ जाओ और इंतज़ार करो यहाँ तक कि अल्लाह तुम्हारे मामले में कोई फैसला कर दे मैं उठा और अपने कबीले के लोगों में जा बैठा यहाँ सब के सब मेरे पीछे पड़ गए कि दूसरे लोगों ने भी तो इतनी इतनी बातें मनाई थी तुमने कोई यूज़र क्यों नहीं पेश कर दिया ये सुनकर मेरा नफ्स भी कुछ कुछ आमादा होने लगा कि मैं कोई फिर जाऊँ और कोई यूज़र पेश करूँ मगर मैंने देखा कि मेरे जो दूसरे साथी थे उन्होंने भी सच सच बात कही थी मैंने दिल में सोच लिया कि नहीं मैं कोई उजर पेश नहीं करूँगा इसके बाद नबी ने आम हुक्म दे दिया कि हम तीनों आदमियों से कोई बात ना करें वो दोनों तो घर बैठ गए मगर मैं निकलता था जमात के साथ नमाज पढ़ता था बाजारों में चलता फिरता था और कोई मुझसे बात नहीं करता था ऐसा मालूम होता था कि यह सरजमीन बिल्कुल बदल गई है मैं यहाँ अजनबी हूँ और इस बस्ती में कोई भी मेरा नहीं। मस्जिद में नमाज के लिए जाता तो हजब मामूल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम करता था मगर बस इंतजार ही करता रह जाता था कि कि जवाब के लिए आपके होंठ जम्बिश करें मगर आप जवाब नहीं देते थे नमाज में नजरें चुरा चुरा कर हजूर को देखता था कि आपकी निगाहें मुझ पर कैसी पड़ती हैं मगर वहाँ हाल ये था कि जब तक मैं नमाज पढ़ता आप मेरी तरफ देखते रहते और जहाँ मैंने सलाम फेरा आपने मेरी तरफ़ से नज़र हटा ली एक रोज़ मैं घबरा कर अपने चचाजाद भाई और बचपन के यार अबू कतादा के पास गया और उनकी बाग की दीवार चढ़कर उन्हें सलाम कहा मगर उस अल्लाह के बंदे ने सलाम का जवाब तक न दिया मैंने कहा अबू दादा मैं तुमको खुदा की कसम देकर पूछता हूँ क्या क्या मैं खुदा और इसके रसूल से मोहब्बत नहीं रखता वो खामोश रहे मैंने फिर पूछा वो फिर खामोश रहे तीसरी मरतबा जब मैंने कसम देकर ये सवाल किया तो उन्होंने बस इतना कहा कि अल्लाह और उसका रसूल ही बेहतर जानता है इस पर मेरी आंखों से आंसू निकल आए और मैं दीवार से उतर आया इन्हीं दिनों एक दफा मैं बाजार से गुजर रहा था कि शाम के नब्तियों में से एक शख्स मुझे मिला और इसने शायर हसन का खत हरीर में लिपटा हुआ मुझे दिया मैंने खोल कर पढ़ा तो इसमें लिखा था कि हमने सुना है तुम्हारे साहब ने तुम पर सितम का पहाड़ ढा रखा है तुम कोई जलील आदमी नहीं हो ना इस लायक हो कि तुम्हें जाय किया जाए हमारे पास आ जाओ हम तुम्हारी कदर करेंगे मैंने कहा ये एक और बला नाजिल हुई और उसी वक्त उस खत को चूल्हे में झोंक दिया चालीस दिन इस हालत पर गुजर चुके थे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आदमी हुक्म लेकर आया कि अपनी बीवी से भी अलीहदा हो जाओ मैंने पूछा क्या तलाक दे दूं? जवाब मिला नहीं बस अलग रहो चुनाचा मैंने अपने बीवी से कह दिया के तुम अपने मैके चली जाओ और इंतजार करो यहां तक कि अल्लाह इस मामले का फैसला कर दे पचासवें सुबह की नमाज के बाद मैं अपने मकान की छत पर बैठा हुआ था और अपनी जान से बेजार हो रहा था कि यकायक किसी शख्स ने पुकार यकायक किसी शख्स ने पुकार कर कहा मुबारक हो का बिन मालिक किसी ने कहा मुबारक हो का बिन मालिक मैं ये सुनते ही सजदे में गुजर गया ये सुनते ही मैं सजदे में गिर गया और मैंने जान लिया कि मेरी माफ़ी का हुक्म हो गया है फिर तो लोग फौज दर फौज भागे चले आ रहे थे और हर एक दूसरे से पहले पहुँच कर मुझको मुझ मुबारकबाद दे रहा था कि तेरी तोबा कबूल हो गई मैं उठा और सीधा मस्जिद नबबी की तरफ चला देखा कि नबी सल्लाम का चेहरा खुशी से दमक रहा है मैंने सलाम किया तो फरमाया तुझे मुबारक हो ये दिन तेरी ज़िंदगी में सबसे बेहतर है मैंने पूछा ये माफी हजूर आला तो असलम की तरफ है या खुदा की तरफ से फरमाया खुदा की तरफ से और ये आयतें मुझे सुनाई वल सलासीनाफुआत बमत वह और उन तीनों को भी उसने माफ़ किया जिनके मामला को मुलतवी कर दिया गया था जब ज़मीन अपनी सारी वसत के बाद उन पर तंग हो गई और इनकी अपनी जानें भी उन पर बार होने लगी और उन्होंने जान लिया कि अल्लाह से बचने के लिए कोई जाए पना खुद अल्लाह ही के दान रहमत के सिवा अल्लाह ही के दामन रहमत के सिवा कहीं नहीं हैं तो अल्लाह अपनी मेहरबानी से उनकी तरफ पलटा ताकि वो उसकी तरफ पलट आए यकीन वो बड़ा माफ़ करने वाला और रहीम है मैंने, क्या, मैंने किया मैंने अर्ज़ किया यारसोल्ला मेरी तोबा में यह भी शामिल है कि मैं अपना सारे माल अल्लाह मुझे अगर माफ़ करेगा अपना सारे माल सारा माल राय खुदा में तकसीम कर दूँगा आप वसल्लम ने फरमाया अपना खैबर का हिस्सा रख लो बाकी सब सदका कर दो फिर मैंने खुदा सेद किया कि जिस रास्त गुफ्तारी के सिले में अल्लाह ने मुझे माफ़ी दी है इस पर तमाम उम्र क़ायम रहूँगा चुनाचा आज तक मैंने कोई बात जानबूझ कर खिलाफ वाक़ा नहीं कही और खुदा से उम्मीद रखता हूँ कि आइंदा भी मुझे इससे बचाएगा ये वाक़ा यहाँ तक है इससे पढ़ा इससे आगे का वाक भी थोड़ा और लंबा है वो इन शाँच दस मिनट की दूसरी वीडियो में हम टेप कर रहे हैं हम विलाग मनाते इन शाह त मालबल